नमस्कार, मैं अनंत। स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल यूनिक ब्रेन रिच में। एक बहुत ही जटिल और अत्यंत संचारी रोग जिसको पार्टूसिस अर्थात काली खांसी कहा जाता है, जो कि एक बैक्टीरियल डिजीज होता है। आइए चर्चा करते हैं इस वीडियो के अंतर्गत कि काली खांसी का रोग क्या होता है, इसके कारण क्या होते हैं, और साथ ही साथ जानते हैं इस रोग से बचाव व उपचार के बारे में। मेरे यूट्यूब चैनल यूनिक ब्रेन रिच को सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन भी प्रेस कीजिए ताकि आपको मेरे अगले वीडियो का नोटिफिकेशन आसानी से प्राप्त हो सके। वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और दोस्तों के साथ शेयर कीजिए ताकि आसान शब्दों में ऐसी ही जानकारी उन तक पहुंच सके। पर्टूसिस यानी काली खांसी एक अत्यधिक संक्रामक बीमारी होती है। इस बीमारी में मुख्य रूप से रेस्पिरेटरी सिस्टम अर्थात श्वसन तंत्र प्रभावित होती है। यह एक बैक्टीरियल इन्फेक्टेड रोग होता है जो कि बोर्डेटेला पर्टूसिस नामक बैक्टीरिया से होता है। ये बैक्टीरिया डायरेक्ट श्वसन तंत्र को प्रभावित करता है, जिसके कारण सांस लेने में परेशानी और तीव्र अनियंत्रित खांसी होने लगती है। इस खांसी को कुकुर खांसी अर्थात वूपिंग कफ भी कहा जाता है। यह रोग प्रायः बच्चों में अधिक मात्रा में होता है। संक्रमण के कारण वयस्क और बुजुर्ग भी इस बीमारी से प्रभावित हो सकते हैं। काली खांसी को 100 दिनों की खांसी के नाम से भी जाना जाता है। आइए चर्चा करते हैं काली खांसी के मुख्य कारण क्या होते हैं और ये कैसे फैल सकती हैं और इसके प्रमुख लक्षणों के बारे में। काली खांसी अर्थात कुकुर खांसी श्वसन तंत्र के संक्रमण का रोग होता है, जो कि एक ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया के इन्फेक्शन से होता है। यह रोग काली खांसी से प्रभावित व्यक्ति के खांसने से, छींकने से एवं किसी भी प्रकार से संपर्क में आने से दूसरे स्वस्थ व्यक्ति में आसानी से ट्रांसफर हो सकता है। शुरुआत में इसका असर 3 से 6 सप्ताह तक हो सकता है और रोग प्रतिरोधक क्षमता धीरे धीरे क्षीण होने लगती है। जटिलता बढ़ने पर, उपचार न मिलने पर रोगी की मृत्यु भी हो सकती है। काली खांसी के लक्षणों को 7 से 10 दिनों में पहचाना जा सकता है। नाक का बहना, नाक का बंद हो जाना, सांस लेने में समस्या होना, सांस का मुंह से लेना, बुखार रहना, बलगम आना, खांसते समय वूप की आवाज़ आना, अत्यधिक खांसी आना, उल्टी होना, सिर में एवं छाती पर दर्द होना, थकान होना, शरीर में अधिक दर्द होना आदि प्रमुख लक्षण हो सकते हैं। ऐसे लक्षण मिलने पर उचित इलाज अपनानी चाहिए। काली खांसी से बचाव क्या होते हैं, आइए समझते हैं। पर्टूसिस का टीका काली खांसी से बचने का सबसे बेहतरीन उपाय होता है। काली खांसी के सभी टीकों को लगवाना चाहिए। एक निश्चित समय पर इस टीके का असर खत्म हो जाता है, इसलिए समय समय पर बूस्टर वैक्सीन जरूर लगवाना चाहिए। एंटीबायोटिक्स, स्वच्छता और प्रिकॉशन ही इसका सुलभ उपचार होता है। इस बीमारी के लिए नाक और गले के कल्चर का टेस्ट, ब्लड टेस्ट, एक्सरे टेस्ट प्रमुख माना जाता है। प्रभावित रोगी को एकांत में रहना चाहिए, तरल पदार्थ का सेवन करवाना चाहिए, पानी की कमी बिल्कुल नहीं होने देना चाहिए, सूखे होंठ, रोते समय आंसू का ना आना, पेशाब बिल्कुल ना होना या बहुत कम होना, ये लक्षण दिखाई देते ही तुरंत डॉक्टर से परामर्श लेना चाहिए। हमेशा डॉक्टर के द्वारा बताए गए प्रिकॉशन को फॉलो करना चाहिए। घर की साफ सफाई करते रहना चाहिए। प्रदूषण से मुक्त वातावरण का चुनाव करना चाहिए। प्रभावित व्यक्ति को लोगों के संपर्क में नहीं रहना चाहिए। मास्क का प्रयोग करना चाहिए। छींकते व खांसते समय रुमाल या टिश्यू पेपर का प्रयोग बिल्कुल करना चाहिए। उचित खान पान और पॉजिटिव जीवन शैली को अपनाकर स्वस्थ रहा जा सकता है। स्वस्थ रहें, मस्त रहें। योर हेल्थ आवर मिशन। Thank you. Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.